जी के भी मतलब ज्ञान का भंडार। नमस्कार दोस्तों, ज्ञान का भंडार यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज मैं ऐसी वीडियो बताने जा रहा हूँ जिसको मैं आप लोगों से आशा करता हूँ कि आप ज़्यादा से ज़्यादा इसको फैलाइएगा, ठीक है। क्योंकि देखिए, ये आकटे का पेड़ है, द ओक ट्री, ओके। इंग्लिश में इसको ओक बोलते हैं और हिंदी में इसे आग बोलते हैं और यूपी ब्रज भाषा में इसको मदार बोलते हैं। तो दोस्तों, इसके जो ये फूल आपको दिखाई दे रहे हैं, देखिएगा। इन फूलों की खासियत ये है कि ये फूल, यदि किसी को लंबे समय से खांसी आ रही है तो वो खांसी भी ठीक हो जाती है। इन फूलों का सुबह सुबह आप निहार मुँह यूज़ कीजिएगा, खाइएगा, ठीक है। देखो, मैं आपको तोड़ के बता रहा हूँ, ऐसे।